भाई पपीता, क्या मैं तेरे नाम का कुत्ता पालूं? क्यों तरबूज भाई, तेरे को कोई नाम नहीं मिल रहा है क्या जो मेरे नाम को वाट लगाने जा रहे हो? अरे गूगल पे सर्च करो, गूगल पे। अरे भाई मैंने गूगल पे पहले ही सर्च करके देख लिया, कोई नाम पसंद नहीं आ रहा है। थोड़ा बहुत जो नाम पसंद आ रहा है वो नाम तो साले ने पहले से ही बदनाम कर रखा है। अरे कौन से नाम बदनाम करके रखा है भाई, बताओगे? अरे भाई मैं अपने कुत्ते का नाम रखना चाहा नीतीश, लेकिन ये नाम तो बदनाम है। मैं अपने कुत्ते का नाम रखना चाहा हेमंत, लेकिन ये भी तो बदनाम है। अरे मेरे को एक और नाम पसंद आया लालू, लेकिन ये भी नाम बदनाम है। एक नाम मेरे को और पसंद आया तेजस्वी, लेकिन ये भी नाम बदनाम है। अरे बताओ भाई क्या रखूं मैं अपने कुत्ते का नाम? अरे भाई तू अपने कुत्ते का नाम कुकुर मुत्ता रख ले, लेकिन मेरा नाम बदनाम मत कर। अरे भाई तो कुछ भी बोल, लेकिन मैं तो काटूंगा फित्ता और अपने कुत्ता का नाम रखूंगा पपित।